देखो भाई, अगर तुमने कभी चिड़िया को हल्के में लिया है ना, तो सावधान रहना, क्योंकि ये छोटी सी चिड़िया तुम्हारे ऊपर से उड़ते उड़ते टारगेट प्रैक्टिस भी कर सकती है। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे प्राणी के बारे में जो दिखती तो छोटी है, लेकिन इसकी हरकतें बड़ी खतरनाक और मजेदार होती हैं। जी हाँ, चिड़िया। दोस्तों, चिड़िया की कुछ प्रजातियां 30 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से उड़ सकती हैं। मतलब अगर चिड़िया ने ज़ोमैटो ज्वाइन कर लिया ना, तो तुम्हारा खाना तुमसे पहले पहुंच जाएगा।